अभी तुम्हें मेरी कद्र नहीं होगी, क्योंकि अभी तो तुम न जाने किस झूठी चाहतों की दुनिया में गुम हो। मुझे तो बस इतना कहना था कि तुम्हारे सपने हजार हैं और मेरे हर सपने में बस तुम हो। पर एक दिन ये झूठी चाहतों का पर्दा तुम्हारी आंखों से हटेगा। उस दिन कौन अपना है कौन पराया तुम्हें साफ साफ दिखेगा। ये सब तुम अब भी समझते हो, पर न जाने क्यों चुप हो। मुझे तो बस यही कहना था कि तुम्हारे सपने हजार हैं और मेरे हर सपने में सिर्फ और सिर्फ तुम हो।